मैं अमित आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल अपने ही टेक्निकल अमित में। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ नोकिया 3310 का एक अनबॉक्सिंग। बॉक्स है छोटा सा, ऐसा ही बॉक्स के ऊपर आपको फ़ोन देखने को मिलता है कुछ इस तरह से। बॉक्स को यहाँ से सील को ओपन करते हैं तो ऐसे सील हम ओपन करेंगे इस तरह से। दूसरी तरफ जो सील लगाया गया है उसको ओपन करने में थोड़ी सी हो रही है दिक्कत। ओपन हो गई सील। ये रहा फ़ोन का बॉक्स, कुछ इस तरह से ये आता है। इसे हम अगर बाहर की तरफ खींचते हैं तो ये कुछ इस तरह से आएगा। तो पहले आपको देखने को मिलता है छोटा वाला एक ब्लू कलर का नोकिया का फ़ोन। बॉक्स के बाकी कंटेंट की तरफ हम बढ़ते हैं तो इससे हटाने पर आपको वो पहले देखने को मिलेगा एक हेडसेट, जो कि एक नॉर्मल हेडसेट है, बेसिक वाला नोकिया का जो आशा में हमको देखने को मिलता था वही हेडफोन। उसके बाद मिलता है एक चार्जर, जो कि एक नॉर्मल चार्जर है 5 वोल्ट 1 एम्पियर का। तो ये बेसिक सा माइक्रो यूएसबी वाला पोर्ट वाला एक चार्जर है। उसके बाद बॉक्स में मिलता है आपको एक बैटरी, जो कि 1200 mAh का एक बैटरी है, जो लगभग आपको अच्छी बैटरी बैकअप दे सकता है। तो ये रहा नोकिया की बैटरी। उसके बाद बॉक्स में एक यूज़र गाइड वगैरह तो होता ही है। तो हो गई बॉक्स कंटेंट ख़त्म। हम बढ़ते हैं फ़ोन की तरफ। तो इस तरह से इस प्लास्टिक को हटा देते हैं। उसके बाद देखते हैं फ़ोन। बैक कवर को इस तरह से रिमूव करने पर आपको दिखाई देगा 2 सिम का पोर्ट। यहाँ पर आप 2 सिम इंस्टॉल कर सकते हैं और एक माइक्रो एसडी कार्ड भी 32 GB तक। तो बैटरी को हम इस तरह से लगाते हैं। फिर बैक कवर को भी हम ऐसे लगा देते हैं। फ़ोन की ओवरव्यू की अगर हम बात करते हैं तो सामने की तरफ आपको मिलेगा 2.4 इंचेस का एक डिस्प्ले। यहाँ पर कुछ आपको बटन्स मिलते हैं फ़ोन को ऑपरेट करने के लिए। फ़ोन के राइट साइड में और लेफ़्ट साइड में कुछ भी नहीं है। फ़ोन की नीचे की तरफ आपको एक हेडफोन जैक 3.5 mm वाला हेडफोन जैक देखने को मिलेगा। फ़ोन के ऊपर मिलेगा आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट। तो बस यही है। फ़ोन को हम बूट कर लेते हैं। कुछ इस तरह से ऑन होता है नोकिया का फ़ोन। काफ़ी हल्का सा ये फ़ोन है, लेकिन नोकिया कहता है कि यही फ़ोन आपको ओके। ये नोकिया के बूटिंग साउंड, और जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑन हो गया है। तो बस बेसिक सा ऐसा ही होम स्क्रीन आपको मिलता है। यहाँ पर आपको मेनू वगैरह मिल जाता है। गेम्स में अगर आप जाएं तो आपको स्नेक का गेम मिल सकता है शायद, या आप गेम को ख़रीद भी सकते हैं यहाँ से स्टोर से। मोबाइल स्टोर भी दिया गया है शायद आप व्हाट्सएप इसमें कर सकते हैं या नहीं, वो हम बाद में देख लेंगे। ये रहा बेसिक सा नोकिया का स्नेक वाला गेम, कुछ इस तरह से ओके। तो स्नेक एप्पल खाने के लिए तैयार है। स्नेक आजकल एप्पल भी खाता है, यही बहुत बड़ी बात है। तो इस तरह से बेसिकली ये खा नहीं रहा, कहीं कहीं चला जा रहा है। तो यही है बेसिक सा सेटअप। पीछे की तरफ आपको कैमरा मिलता है 2 मेगापिक्सल का LED लाइट के साथ, और स्पीकर ग्रिल भी मिलता है नोकिया के ब्रांडिंग के साथ। कैमरे में उतना कुछ खास नहीं, बस बेसिक सा फ़ोटो वगैरह क्लिक कर सकते हैं इमरजेंसी के टाइम में। बस ये नॉर्मल सा एक 2G हैंडसेट है जो आप काम में ले सकते हैं, बस इन्हें अपने कॉल्स वगैरह करने के लिए। इसमें इंटरनेट भी आप कर सकते हैं 2G सिम से, ये भी अच्छी बात है। अब हम जाएंगे सेटिंग्स के तरफ। तो सेटिंग्स पर जाने पर आपको टोन्स का ऑप्शन मिलता है। रिंग टोन आपको सुना देते हैं नोकिया ट्यून, जो बेसिक वाला होता है। मन को बहुत शांति मिलता है इस ट्यून सुन के कि वापस आ गया है नोकिया। बस इसी तरह से रिंगटोन मिलता है। तो दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगा ऐसे ही किसी अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ।
अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी अनबॉक्सिंग वीडियोस लाता रहूँगा। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।